मैं तो बरमला हर प्लेटफॉर्म पर इस बात का एतराफ़ करता हूँ कि मुझे अगर थोड़ा बहुत लिखना आया है, आजकल लिख रहा हूँ, तो ये शाकर भाई थे, फैज़ मोहम्मद सहर भाई थे, लियाकत भाई थे। शाकर भाई का तो यूँ ज़्यादा है कि इन्होंने अपने रंग रूप में मौका दिया मुझे, और आज थोड़ी बहुत वज़ीराई हो रही है, तो शाकर साहब आपको हम कैसे भूल सकते हैं। प्रोग्राम की जहाँ तक बात है, क्योंकि उस हॉल में होना था, शाकर भाई आप किसी गली में भी प्रोग्राम करें और ये नाम अगर आ जाए ना कि शाकर साहब हैं, राजा फैज साहब हैं, असलम राजपूत साहब हैं, फैज़ मोहम्मद सहर साहब हैं, जावेद नियाज़ी साहब हैं, तो उस गली में भी प्रोग्राम करने के लिए इससे ज़्यादा लोग आ जाएंगे। ये मैं हकीकत बता रहा हूँ, क्योंकि कुछ लोगों की शख्सियत ऐसी होती है कि जिनको देखकर एक जगह नहीं देखी जाती, ये देखा जाता है कि प्रोग्राम कौन कर रहा है। अब इमरान के हवाले से बात क्या करी थी, सूरज को चराग दिखाने के, मेरे तो फेवरेट ही हैं और हमेशा रहेंगे, हमेशा से हैं। हम थोड़ी सी वहीं से ज्यादती कर जाते हैं जब हम कहते, मेरी नज़र में जब हम कहते हैं जी गाना पिक्चराइज करने में, तो उनका जवाब नहीं है, यहाँ बात हम ख़त्म कर देते हैं। बिलाशक गाना पिक्चराइज कराने में पूरी दुनिया में उन जैसा कोई फनकार नहीं है, पाकिस्तान और रोले सफ़ीर की बात तो बहुत छोटी है, लेकिन उसके साथ अगर आप अदाकारी की बात करें तो हीरा और पत्थर के गदागड़ी चलाने वाले को कौन भूल सकता है, इंसानियत के डॉक्टर को कौन भूल सकता है, दिल और दुनिया के दिब्बर डाकू को कौन भूल सकता है, और छोटे भाई का किरदार किया जाए तो तुम सलामत रहो दुश्मन में, ऐसा ही लगा कि मोहम्मद अली के वो वाकई सगे छोटे भाई हैं, ये वो किरदार हैं कुछ ऐसे। और फिर गानों के हवाले से तो खैर बात सही की जाती है, लेकिन वो एक मुकम्मल परफॉर्मर थे, एक मुकम्मल अदाकार थे, वो पहले सीन से जो औलाद उनकी पहली फिल्म बिल्कुल भी नहीं है, साथी के एक मंजर में आए थे, एक मशीन ऑपरेटर में वो खड़ा कर दिया गया था उनको, दर्पण आकर उनसे पूछते हैं ये जुमला, वो बोलते हैं कि कैसा काम चल रहा है, वो कह रहे ठीक चल रहा है, उसमें भी पता चला था कि एक स्टार ने जन्म लिया है, वहाँ भी उन्होंने अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया था। और फिर पहली सोलो फिल्म जब उनकी हीरा और पत्थर आई, और पहली प्लेटन जुबली फिल्म अरमान आई, और फिर वो एक लाइन लग गई, हम I'm gonna make it.